हेलो एवरीवन। रेलवे ने अभी एक नया नोटिस जारी किया है जो आरआरबी एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल की टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड है। पहले यह टाइपिंग टेस्ट 28 दिसंबर को हुआ था, तो लॉन्ग पैसेज आने की वजह से रेलवे ने कहा था कि जिन कैंडिडेट को दोबारा से टाइपिंग टेस्ट देना है वो अपना टाइपिंग टेस्ट दोबारा से दे सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों ने इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर दिए थे और अब फाइनली जाके रेलवे ने 11 फरवरी 2026 को इसके टाइपिंग टेस्ट की डेट दी है। ठीक है, तो अब देखिए 11 फरवरी 2026 को सेक्शन कंट्रोलर का भी एग्जाम है। तो जिन बच्चों का टाइपिंग टेस्ट और सेक्शन कंट्रोलर का दोनों का एग्जाम 11 फरवरी 2026 को पड़ रहा है, तो वो लोग रेलवे को ज़्यादा से ज़्यादा मेल करके अपने समस्या बताएं, जिससे रेलवे 11 फरवरी 2026 की जगह आपके सेक्शन कंट्रोलर के एग्जाम डेट को एक्सटेंड करके नई डेट दे, जिससे आप दोनों एग्जाम दे सकेंगे। नोटिस में लिखा हुआ कि आपकी जो एग्जाम सिटी वो 10 दिन पहले बता दी जाएगी और आपका एडमिट कार्ड 3 दिन पहले रेलवे की साइट पे शो हो जाएगा। ठीक है, तो जय हिंद, जय भारत।